हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। थैंक यू ऑल। I got response from many of the students. Okay, guys, so now we are going to start for today's class. Just wait for 2 minutes. Meanwhile, some people are joining and I'll check your questions. I got some questions. Ma'am, how do I submit my assignment? Anjali is asking. Anjali, you do not need to submit the assignment. It is not necessary, but you need to solve this. This is for on your own purpose. I have provided the questions. You need to solve all these questions. And if you feel any difficulty, you can ask me. Okay? Chitkara is also asking the same question. No need to submit the Chitkara. It is for your reference. You guys, please complete the assignment. This is my advice to you. Kindly complete the assignment. Yes, I'll come to the questions. I'll come one by one, each and every questions. So if you feel any difficulty, I'll just clear the things. And Chayan Kare is asking, what is the timing of batch 2? Chayan, batch 2 timing is 3:30 to 3 to 4:30. Okay. Chitkara is asking, ma'am, how to change my name visible to you? You please, I think you mentioned your name during the registration. It is you can change in your options. Check in your check settings at your site. I'm not as much sure how can you change, but you can check the settings. There maybe there is some option. Okay, I think mostly now we are full. Almost everybody is joined. We have 97 participants. Okay, so hello everyone. Now I'm going to start. Okay, so first thing is assignment. I think all of you got the assignment. We have mailed you the email ID which you have registered to the webinar. We have emailed you. Okay, and you can check your email, Ritika. Where can I find the assignment? You can check your email. Okay. And Guneet is asking, ma'am, please explain past and continuous statement again. Okay, Guneet. First thing, yesterday I got some questions. I thought there was the two questions was very nice. One was the mutable or immutable objects, and some people didn't get the identity operator also. So first of all, I'll explain these two things, and after that, I'll start the next thing. Okay? Okay, I'll come to the questions, Ganesh. Wait. असाइनमेंट क्वेश्चंस मैं डिस्कस करूंगी, बट जस्ट वेट, पहले मैं थोड़ा सा टॉपिक डिस्कस कर देती हूँ. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई सेंड द लिंक ऑल्सो. असाइनमेंट लिंक यू विल गेट ऑन. ओके, फर्स्ट थिंग इज शिवांश श्रीवास्तव, आप क्या मेरे पहले बैच में भी प्रेजेंट थे क्या? शिवांश, एक्चुअली देयर वाज द सम प्रॉब्लम. हमने क्या किया था, 100 स्टूडेंट्स को इसी बैच में रखा, बाकी को दूसरे बैच में शिफ्ट किया है. बट ये है कि कुछ लोग दोनों बैचेस में आ जाते हैं, तो इधर जो 100 स्टूडेंट्स हैं उससे ज्यादा फिर ज्वाइन नहीं कर पाएंगे. ओके शिवांश, सो जस्ट बी इन ए सिंगल बैच ओनली. एंड अंजलि, यू आर ऑल्सो देयर.
Okay, no. Okay. Then there was another Anjali. Okay. So first thing, I'm going to explain you about the memory address and mutability, immutability about the objects in the Python. Okay. So here I'm going to check, like, go to this. I'm going to explain the things with the, like, अगर आपने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है ए इज इक्वल टू 10 एंड बी इज इक्वल टू 20, ओके. नाउ आई वांट टू चेक, शिवांश इज टेलिंग मी, मैम आई डोंट अटेंड द अदर बैच. ओके, यू लाइक दिस बैच ओनली. मैम आई डोंट रिसीव द असाइनमेंट क्वेश्चन ऑन द मेल. दनियाल, वी हैव सेंड द मेल. आई थिंक the email id you have registered to this webinar, if you are feeling any difficulty in that mail, you can send me your email id, okay, or you can call to our number that is given to the website. Okay, so first please listen to me. I'll send the link again. Also, first listen to me, I'll come to your questions after that. Okay, so A is equal to 10, B is equal to 20. Now I want to check the memory address where these variables declared. Basically, Python is all about the objects. So, जब भी मैं कोई भी एक वेरिएबल डिक्लेयर करती हूँ तो उसमें क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है. ऑब्जेक्ट इस तरह से क्रिएट होता है, एक 10 यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा जिसमें क्या वैल्यू होगी, 10. लाइक आई एम टेकिंग द पेन. Some guys are trying to access, but we are full. And some not even mentioned their mobile number, so we were not able to contact them to inform. So, अगर आपके कोई friends हैं तो आप उनको inform कर सकते हो कि जो लोग join नहीं कर पाते वो first batch में आ जाएंगे. Okay, here two objects declared, one is 10 and another one is 20. Ab yahan pe main dekhti hu a and b. A mera variable hai jo 10 objects ko point kar, 10 wale object ko point karega, b karega 20 wale object ko point. Okay, ab mujhe iska memory address likhna hai ki memory address kya rahega iska. So here is a function that is called the id function, id of ए. ये क्या प्रिंट करेगा, एड्रेस ऑफ ए. अगर मुझे इसको हेक्साडेसिमल में देखना है तो मैं इसको हेक्स फंक्शन से पास कराऊंगे. हेक्स फंक्शन आईडी ऑफ ए. ओके, सो दिस इज द हेक्साडेसिमल वैल्यू ऑफ आईडी. ओके, आई एम कमेंटिंग दिस, आई डोंट नीड द हेक्साडेसिमल सिंपली, एंड आई जस्ट वांट टू प्रिंट द मेमोरी एड्रेस ऑफ वेरिएबल बी. हम लोग बस ये चेक कर रहे हैं कि ए को कौन सा मेमोरी एड्रेस मिला है, बी को कौन सा मेमोरी एड्रेस मिला है. ए ऑब्जेक्ट में जब ये 10 वैल्यू का ऑब्जेक्ट डिक्लेयर हुआ है तो इसको क्या मेमोरी एड्रेस मिला, और 20 को क्या मिला. 10 को मिला 784 एंड 20 को मिला 104, एंड दीज आर द वेरिएबल्स ए एंड बी पॉइंटिंग टू द 10 और 20. ओके, नाउ व्हाट आई विल डू हियर, आई विल डिक्लेयर वन मोर वेरिएबल, सी इज इक्वल टू 20. On, I'll print C. Okay, ID C. So this is A B C and ID A B C, address of A B C. अब आप लोग देख सकते हो यहाँ पे B और C का address same है. So what is happening here? ऑब्जेक्ट एक ही है और दो वेरिएबल्स हैं जो इस ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे हैं, ठीक है. ए एंड सी आर पॉइंटिंग द सेम ऑब्जेक्ट 10, एंड बी इज पॉइंटिंग टू द डिफरेंट ऑब्जेक्ट. ओके, सो व्हाट आई विल डू हियर, आई विल प्रिंट ए इज बी
और प्रिंट सी बी इज सी. हियर यू कैन सी लाइक दिस आइडेंटिटी ऑपरेटर इज ए एंड बी आर पॉइंटिंग टू द सेम ऑब्जेक्ट. देयर मेमोरी एड्रेस इज सेम. सो इट इज सॉरी बी एंड व्हाट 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 बी एंड सी. बी एंड सी ना. आई हैव डन समथिंग रॉन्ग. जस्ट ए मिनट. हियर शुड बी बी. ओके एंड हियर शुड बी ए. ओहो आई इरेज इट. आई ड्रॉ इट अगेन. ए दिस इज 10 एंड दिस इज 20 एंड 10 इज ए एंड बी एंड सी. ओके सो हियर यू कैन सी ए इज बी दिस इज फॉल्स एंड बी इज सी दिस इज ट्रू. सो आई थिंक नाउ यू पीपल गेट द कंसेप्ट ऑफ आइडेंटिटी ऑपरेटर. ओके एंड दिस इज सेम थिंग विद द देर इज द अनदर कंसेप्ट इज म्यूटेबिलिटी. म्यूटेबल और इम्यूटेबल. म्यूटेबल मीन्स यू कैन चेंज द थिंग्स एंड इम्यूटेबल मीन्स यू कैन नॉट चेंज. सो बेसिकली वॉट वी विल डू हियर लाइक हम लोग क्या करेंगे. हमने यहाँ पे ए में अगर अपन एक और वैल्यू असाइन करते हैं ए इज इक्वल टू ए प्लस वन. नाउ अगेन आई प्रिंट एड्रेस ऑफ ए. सो व्हाट यू कैन सी हियर एड्रेस ऑफ ए 816 एंड एड्रेस ऑफ बी इज 104 एंड एड्रेस ऑफ सी इज 104 एंड देन द एड्रेस ऑफ ए इज अगेन 816. ए इज पॉइंटिंग टू द सेम ऑब्जेक्ट स्टिल. वी हैव नॉट चेंज द वैल्यू. लाइक इफ यू वॉन्ट टू प्रिंट द ए I have no need to do this. We can understand with examples given in the course. Okay, Bansi, no issue. You understand this, then that is okay. But this is the basically thing, simple thing, how to get the memory address. Okay, now I'm going to tell you the one another thing that is the mutable and immutable. What is the basically mutable? Mutable means you can change the value. Like आप एक integer में कुछ values डालते हो. इंटीजर क्या होता है, आप उस इंटीजर को चेंज नहीं कर पाओगे. आप एक नया ऑब्जेक्ट बना लोगे. बट स्ट्रिंग में और लिस्ट में आप क्या कर सकते हो, लिस्ट में आप वैल्यू चेंज कर सकते हो. इसको अभी अब स्ट्रिंग और लिस्ट में आ रहे हैं, उसमें हम और एग्जांपल्स देखेंगे. ये सिंपल मैंने आपको ये बताया कि मेमोरी एड्रेस कैसे आता है आपके पास. ओके एंड नाउ कम टू द सेकेंड थिंग. इज देयर पॉइंटर्स इन पाइथन. समबडी आस्क द क्वेश्चन इज देयर पॉइंटर्स इन द पाइथन. देर इज नो पॉइंटर्स इन द पाइथन. बेसिकली इन पाइथन देर इज एवरी वैल्यू दैट इज ए ऑब्जेक्ट.
हमें यहाँ पे अलग से लाइक इन सी व्हेन वी आर डिक्लेयरिंग ए वेरिएबल इट मींस इट इज वी आर असाइनिंग ए मेमोरी एड्रेस टू द वेरिएबल, बट हियर वी आर डिक्लेयरिंग ए वेरिएबल मींस वी आर क्रिएटिंग ए ऑब्जेक्ट एंड दैट ऑब्जेक्ट हैव थ्री थिंग्स, वन इज टाइप, अनदर इज वैल्यू एंड थर्ड वन इज रेफरेंस काउंट. लाइक टाइप मीन्स इफ एक्स इज इक्वल टू 10 देन इट इज ए इंटीजर टाइप एंड वैल्यू इज 10 एंड रेफरेंस काउंट मीन्स एक्स इज इक्वल टू 10 एंड वाई इज इक्वल टू 10 मीन्स देर इज टू वेरिएबल्स दैट आर रेफरेंसिंग टू द सेम ऑब्जेक्ट. गॉट इट? पुष्पेंद्र इज आस्किंग मैम थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ा दीजिए वरना कल की तरह थोड़ा लेट हो जाएंगे. पुष्पेंद्र जस्ट वेट प्लीज. आई लाइक मैं चाहती हूँ सबको कंसेप्ट समझ में आ जाए. एक्चुअली टाइम डजेंट मैटर, वी कैन गिव द 10 to 15 मिनट एक्स्ट्रा, देर इज नो इश्यू. ओके. न्यू वैल्यू इज डिफरेंट बट वाई दे हैव सेम लोकेशन? नो, दे आर द वेरिएबल इज स्टिल पॉइंटिंग द सेम लोकेशन. वी हैव नॉट चेंज द वेरिएबल, वी हैव चेंज द वैल्यू दैट इज द डिफरेंट ऑब्जेक्ट इज क्रिएटेड. नाउ वी आर लाइक की नाउ वी आर गोइंग टू टेक पाइथन मॉड्यूल सॉल्व कर सकते मैम अभी भी पाइथन मॉड्यूल सॉल्व कर सकते हैं या करना है? जिन लोगों ने क्वेश्चन अभी सॉल्व नहीं किए हैं आप अभी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, आपको सॉल्व करने हैं. ठीक है. एंड फर्स्ट वेट गाइस, आई एम चेकिंग द क्वेश्चंस डिफरेंस बिटवीन द इटरेबल एंड नॉन इटरेबल. इटरेबल एंड इटरेटर, बेसिकली अभी हम इटरेबल एंड इटरेटर नहीं पढ़ रहे हैं, आएंगे तब मैं बता दूंगी. विशाल एक बार वेट करना, ये अभी समझ नहीं आएगा आपको. अगला टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे स्ट्रिंग और लिस्ट डेटा टाइप्स. ओके. एंड भूपेंद्र इज आस्किंग ए क्वेश्चन, यस्टरडे वी रीड अबाउट द रेंज, इफ आई एड वन एक्स्ट्रा लाइन आई इज इक्वल टू आई प्लस वन इन बॉडी वेर आई इन रेंज देन आई इंक्रीज विथ वन और टू. जस्ट प्रैक्टिस इट भूपेंद्र. Obviously, it will increase by 2. I'll provide the link of the questions also. There is no issue. Just write the complete code, Bhupender. Just send me. I'll check it now. I think it will increase. If you are writing one more, then it will increase one more time. Send me the code, I'll check it. If you are not assigning, then only it can be issue. If you are assigning I is equal to I plus 1, then it will increase. Just give me the code, I'll check it, no issue. And now I'm going to the next topic. That is the string and list. First thing is mutability and immutable. Mutable, till now we have studied the data type that is the integer, float, these are the immutable. हम उनको चेंज नहीं कर सकते. आपने अगर a इज इक्वल टू 10 लिखा है, दूसरी बार आपने a इज इक्वल टू 20 लिखा है, तो अब क्या होगा, 20 एक नया ऑब्जेक्ट होगा, a 20 को पॉइंट करेगा, बट उस ऑब्जेक्ट को हमने वैल्यू चेंज नहीं करी है. हम सेम ऑब्जेक्ट में वैल्यू चेंज नहीं कर सकते. ठीक है. एंड लिस्ट में हम क्या करते हैं, हम सेम ऑब्जेक्ट में वैल्यू चेंज कर सकते हैं. जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेती हूँ, मैं सिंपल मैंने एक एग्जाम्पल लिया यहाँ पर. लाइक हियर यू कैन सी एक्स इज इक्वल टू 10, वाई इज इक्वल टू एक्स. एक्स एंड वाई आर द सेम, सो दोनों की एड्रेस सेम होगा. अब मैंने क्या लिया, एक्स इज इक्वल टू एक्स प्लस 1. अब मैं एक्स और वाई का एड्रेस पॉइंट कराऊंगी, तो वाई मेरा अभी भी पुराने एक्स को पॉइंट कर रहा है, बट एक्स मेरा किसको पॉइंट करेगा, अब नए एक्स को. तो दोनों की वैल्यू चेंज हो जाएंगी, नए एक्स की वैल्यू चेंज हो जाएगी, पुराना वाई सेम रहेगा. ठीक है.
अब यही चीज मैं लिस्ट में करती हूँ. एक लिस्ट मैंने ली, एल इज इक्वल टू 1 2 3 4, एम इज इक्वल टू एल, तो एल और एम सेम है, दोनों का एड्रेस सेम आएगा. ठीक है, अब मैं क्या करूंगी, एम में से एक एलिमेंट को डिलीट कर देते हैं. एक एक एलिमेंट यानी कि 1 2 3 4 की जगह अब हम 1 2 3 रखते हैं. अब हम 1 2 m में से हमने एक एलिमेंट को हटाया, लेकिन हमने l के बारे में कुछ नहीं कहा. l हमारा अभी भी वही रहना चाहिए, बट होता क्या है, l भी चेंज हो जाता है बिकॉज बोथ आर पॉइंटिंग टू द सेम लिस्ट. वन टू थ्री फोर. इन दिस व्हाट वी आर डूइंग हियर, वी आर चेंजिंग द लिस्ट 3 एंड 4. हम चेंजिंग एम, इट इज इट विल इलिमिनेट दिस. सो एज वेल एज एम, एल विल ऑल्सो चेंज, दोनों में चेंज हो जाता है. ओके, सो दोनों का एड्रेस अब आप देखोगे ये है, दोनों की वैल्यूज आप अब प्रिंट करके देखोगे तो आपको वैल्यूज भी. दोनों की वैल्यूज भी 1,2,3, 1,2,3 हो जाएगी. सो दिस इज द म्यूटेबल. अगर आप उस पर्टिकुलर लिस्ट में चेंज कर रहे हो तो क्या होगा, दोनों चीजें चेंज हो जाएंगी. ओके, आई थिंक अब आपको म्यूटेबल एंड इम्यूटेबल क्लियर होना चाहिए. पॉप समझ नहीं आया, पॉप मैं अभी बता दूंगी. आप ऐसे समझो कि एक एलिमेंट अपन को डिलीट करना है उसका. अभी मैं लिस्ट समझाऊंगी तो पॉप समझ आ जाएगा आपको. ठीक है, आई गॉट ए क्वेश्चन फ्रॉम सागर. जस्ट सागर वेट, एम डॉट पॉप इज डिलीटिंग वन एलिमेंट. आई एम रीडिंग योर क्वेश्चन. इमेजिन ए इज इक्वल टू 10, ए का ऑब्जेक्ट को पॉइंट करेगा, एड्रेस लेट बी 1 2 3. नाउ ए इज इक्वल टू 20 एंड 20 का ऑब्जेक्ट पॉइंट करेगा ए को, एड्रेस लेट बी 5 6 7 8. ओके राइट, ए का एक ऑब्जेक्ट है 10, ए का एक ऑब्जेक्ट है 20, दोनों का अलग अलग एड्रेस है. ठीक है, 10 का ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ था मेमोरी में जिसका एड्रेस है 1 2 3, उसका क्या होगा, डिलीट हो जाएगा अपने आप. और अगर डिलीट ही होगा तो मेमोरी वेस्टेज है ना. बेसिकली ये ऑटोमेटिकली सागर, ये पाइथन ऑटोमेटिकली हैंडल कर लेते हैं. जब कोई ऑब्जेक्ट एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक उसको कोई पॉइंट नहीं करता है तो वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा. इट इज द इट मैनेज द मेमोरी ऑटोमेटिकली. वी डू नॉट नीड टू कॉल एनी गार्बेज कलेक्शन और एनीथिंग, डी लिंक कुछ भी नहीं, हमको कैलॉक मैलॉक कुछ भी नहीं करना. ये ऑटोमेटिकली मैनेज कर लेगा कि अगर वेरिएबल डिक्लेयर उसको कुछ पॉइंट नहीं कर रहा है तो उसको डिलीट कर देगा. बट इम्यूटेबल हम कब यूज करते हैं, इम्यूटेबल तब यूज होते हैं जब आपकी कुछ चीजें फिक्स होती हैं, जब वो चीजें आपको कभी भी चेंज नहीं करनी होती. ये मैंने कल भी बताया था, इन केसेस में इम्यूटेबल डेटा टाइप्स यूज होते हैं, और जिन डेटा टाइप्स को आप चेंज करना चाहते हो वो आपके म्यूटेबल डेटा टाइप्स होते हैं. तो म्यूटेबल डेटा टाइप्स का एग्जांपल है आपकी लिस्ट, इम्यूटेबल डेटा टाइप का एग्जांपल है आपकी स्ट्रिंग और इंटीजर्स, फ्लोट्स, ऑल दीज थिंग्स. ओके, एंड महेश इज आस्किंग अ क्वेश्चन, मैम हाउ वी कैन मेक ए वेरिएबल कॉन्स्टेंट इट सेल्फ लाइक सी सी प्लस प्लस. बेसिकली महेश, इन पाइथन देर इज ए नो सिंगल वेरिएबल, बेसिकली हियर ईच एंड एवरीथिंग इज ए ऑब्जेक्ट. तो जो भी आप वेरिएबल डिक्लेयर करते हो वो एज ए ऑब्जेक्ट डिक्लेयर होता है. ओके, नाउ आई एम स्टार्टिंग द न्यू टॉपिक, दैट इज द स्ट्रिंग.
Okay, I'll go quickly. String, basically string क्या होता है? String is a type of immutable data type. इसको change नहीं कर सकते आप. Simple आप एक string declare करोगे और उसको आप print कर सकते हो. मैं यहाँ पर आपको practical करके दिखा रही हूँ फटाफट. इज इक्वल टू डबल कोट्स, इधर यू कैन राइट इन द डबल कोट्स और इन द सिंगल कोट्स. प्रिंट ए, दिस इज ए सिंपल स्ट्रिंग. ठीक है, अब मुझे इस स्ट्रिंग के एलिमेंट्स को एक्सेस करना है. बेसिकली ये एक स्ट्रिंग है, इसकी इसमें कितने एलिमेंट्स हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 इसमें एलिमेंट्स हैं. इनको हम कैसे एक्सेस करेंगे? इसकी इंडेक्सिंग होती है 0, पहले एलिमेंट को बोलते हैं, पहला 0 इंडेक्स पे है, 1 2 3 4 5 लेफ्ट टू राइट 0 से स्टार्ट होके इसकी इंडेक्सिंग होती है. देन इसकी इंडेक्सिंग राइट साइड से भी स्टार्ट होती है. राइट साइड में कैसे स्टार्ट होती है? -1 से स्टार्ट होती है. राइट टू लेफ्ट जाती है -1 -2 -3 -4 -5 इस तरह से. सो आपको इसका एक एक एलिमेंट एक्सेस करना है. तो आप कैसे एक्सेस करेंगे? सिंपल, आपने प्रिंट ए किया तो कंप्लीट लिस्ट प्रिंट, स्ट्रिंग प्रिंट हो गई. ए ऑफ 0 से मेरा फर्स्ट एलिमेंट प्रिंट होगा. प्रिंट ए ऑफ, लाइक मैंने 4 किया तो 4 से मेरा क्या होगा? फोर्थ पोजीशन पे जो है, यानी 0 1 2 3 4, फोर्थ पोजीशन पे यू है तो यू प्रिंट होगा. अब मुझे ये मेरी थी 0 1 2 3 4 5, इस तरह से लेफ्ट टू राइट इंडेक्सिंग थी. अब मेरे को ऐसे चाहिए कि लास्ट एलिमेंट एक्सेस करना है, तो मेरे पास दूसरी इंडेक्सिंग भी है. वो कैसे है? -1 -2 -3 -4 -5. सो लास्ट एलिमेंट मुझे नहीं पता टोटल कितने एलिमेंट्स है, लास्ट एलिमेंट मुझे एक्सेस करना है तो मैं -1 से एक्सेस कर सकती हूँ. गॉट इट? सेकेंड लास्ट मुझे एक्सेस करना है तो -2. इस तरह से मेरी नेगेटिव इंडेक्सिंग होती है. ये दिस इज लाइक हाउ टू एक्सेस ए सिंगल एलिमेंट्स इन ए स्ट्रिंग. नाउ आई वांट टू एक्सेस मोर देन वन एलिमेंट्स इन ए स्ट्रिंग. मोर देन वन एलिमेंट्स आपको एक सीक्वेंस में एक्सेस करने हैं. लाइक आई वांट टू एक्सेस edu, edu. अब इसको एक्सेस करने के लिए मेरे पास यहाँ पे लिस्ट में क्या होती है? स्लाइसिंग. वी हैव स्लाइसिंग. ओके, स्लाइसिंग मींस वी आर एक्सेसिंग ए पार्ट ऑफ ए स्ट्रिंग. ओके, पार्ट ऑफ ए स्ट्रिंग हाउ टू एक्सेस? हियर वी हैव कॉलन ऑपरेटर. कॉलन ऑपरेटर मींस बिफोर द कॉलन वी हैव सम स्टार्ट इंडेक्स, आफ्टर द कॉलन वी हैव सम स्टॉप इंडेक्स. ओके, सो हाउ वी विल डू दिस? लाइक एस स्टार्ट इंडेक्स, हियर आई एम गिविंग 0 : 4. इट मीन्स इट विल एक्सेस एस ऑफ 0, एस ऑफ 1, एस ऑफ 2, एस ऑफ 3. स्टार्ट इंडेक्स इज इंक्लूसिव एंड स्टॉप इंडेक्स इज एक्सक्लूसिव. एंड ओके, सो दिस इज हाउ वी विल डू. लाइक स्लाइसिंग इज स्टार्ट कॉलन स्टॉप. सो हियर आई हैव टेकन द स्ट्रिंग ए. ए 0 : 4 मीन्स 0 इज इंक्लूसिव एंड 4 इज एक्सक्लूसिव. सो इट विल प्रिंट 0 1 2 3 इंडेक्स स्ट्रिंग. सो इट विल गिव मी गो ई डी. ओके, एंड नाउ आई कैन ऑल्सो प्रिंट लाइक if I'll not give the start index like 6. Here I'm not providing the start index. It means by default it will take the
from the zero. And similarly, if I'll not provide the end index, then it will go till the end. It will go from starting from fourth index to till end, and it is starting from 0 to 6. Okay, so this is the slicing concept in the string, and slicing is very important, guys. It is used in all over the Python. In list also the same slicing we will use. I got some questions, I'll read it. How can run in Jupyter notebook? In Jupyter notebook, simply run using shift enter. Okay, can we add new letter in the string? In the string by using indexing? No, a string is immutable. We cannot add new letters using the index. String mein hum log change nahi kar sakte. Hum update nahi kar sakte. Okay, if we put the negative index, स्टार्ट नेगेटिव इंडेक्स ओके हम लोग पुट कर लेते हैं कैसे करना चाहते हो आप माइनस वन कॉलन और एंड इंडेक्स नहीं दे रही मैं माइनस वन से स्टार्ट होगा और उसके आगे कुछ भी नहीं है सो ये क्या होगा माइनस वन एक एलिमेंट दे दिया यहाँ पे सपोज मैं लेती हूँ माइनस थ्री माइनस थ्री से स्टार्ट होगा एंड तक जाएगा तो माइनस थ्री एच यू बी ओके सो नेगेटिव इंडेक्स का क्वेश्चन क्लियर हो गया जानवी एंड बंसी ओके आई नीड टू यूज इंडेक्स एंड पॉप फॉर द डिलीट आइटम ये सब मैं अभी बताऊंगी बंसी वेट अब मैं सारे फंक्शंस बताऊंगी अभी मैंने सिंपल स्लाइसिंग बताया है स्लाइसिंग में आई कैन नॉट एक्सप्लेन अगेन एंड अगेन राजश्री प्लीज बी अटेंटिव इन द क्लास ma'am, 6 colon 0, this 0 takes the string to end y. A, 6 colon 0. It is empty. It is not end. Guys, wait, I'll explain the things. After that, you can see you will got answers of your maximum questions. Okay, just wait. मैं आपको एक बार बता देती हूँ ये जो questions आ रहे हैं reverse कैसे करेंगे मैम search कैसे करेंगे update कैसे करेंगे दूसरी string कैसे create करेंगे ये सब मैं आपको अभी बता दूंगी Okay, ये सारी चीजें मैं आपको अभी बता दूंगी Just wait. Colon colon minus one reverse करता है महेश I'll explain this also. First, just understand the basic things. अभी मैंने केवल basic concept समझाया आपको, ठीक है? अभी simple slicing मैंने बताई है कि आप दो चीजें जब लेते हो, एक start index, एक stop index, तो क्या होता है? Basically हम तीन चीजें भी ले सकते हैं यहाँ पे. तीसरा क्या होता है? एक होता है step. अब मैं इसको change कर रही हूँ, okay? Step में मैं यहाँ पे क्या देती हूँ? Colon two, ठीक है? अब देखो यहाँ पे क्या हुआ पहले मेरा क्या था जीरो कॉलन फोर ये क्या हो रहा था जीरो वन टू थ्री ये प्रिंट कर रहा था अब मैंने क्या किया जीरो टू फोर स्टेप दो दो का डिफरेंस लेगा ये सो जीरो आइटम आ गया फिर फर्स्ट नहीं आएगा सेकंड आ जाएगा गो एडियो हब था मेरा ओके यू कैन सी दिस सो ये मेरा जीरोथ है ये वन है ये टू है ये थ्री है ये फोर है तो ये क्या ले रहा मेरा केवल इवन इंडेक्स वाली वैल्यूज मेरे को आउटपुट में दे रहा है यू गॉट इट अब आप बात करते हो आपको रिवर्स करनी है स्ट्रिंग जैसे किसी ने ये लिखा ए कॉलन
ब्रैकेट कॉलन माइनस वन। अब हमने क्या किया, हमने ना तो स्टार्ट इंडेक्स दी ना हमने एंड इंडेक्स दी, हमने केवल उसको ये दिया कि एक से डिक्रीमेंट होना चाहिए, मतलब माइनस वन, रिवर्स मतलब मैक्सिमम, मतलब हम यहाँ पे क्या समझते हैं, मैक्सिमम वैल्यू से मिनिमम वैल्यू की तरफ जाना है और एक का डिक्रीमेंट करना है। तो ये बेसिकली क्या करेगा, ये स्टार्ट करेगा आपकी लास्ट इंडेक्स से और टिल स्टार्टिंग इंडेक्स तक जाएगा और एक एक का डिक्रीमेंट होगा। सो इसको आप देखोगे तो ये गो एडियो हब का रिवर्स आ गया। अब देखो मैं यहाँ पे -2 कर देती हूँ, अब देखो ये रिवर्स में भी केवल हाफ कैरेक्टर्स आए, 8 में से केवल 4 कैरेक्टर्स आए मेरे पास। ओके आई एम कमिंग टू योर क्वेश्चंस गाइस, जस्ट वेट। सो दिस इज द सिंपल स्लाइसिंग, हम लोग कैसे स्लाइसिंग करते हैं। अम्मा इज आस्किंग प्लीज लिसन टू मी केयरफुली वंस मोर, आई विल एक्सप्लेन द स्लाइसिंग। देर आर लॉट्स ऑफ स्टूडेंट्स रिक्वेस्टिंग मैम प्लीज एक्सप्लेन अगेन द स्लाइसिंग। सो बेसिकली स्लाइसिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इन द पाइथन और ये आपको समझ में आना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सबसे पहले इसमें देखो 3 चीजें होती हैं, एक स्टार्ट, एक स्टॉप, एक स्टेप। जरूरी नहीं कि आप तीनों चीजें एक साथ करो। सबसे पहले मैंने केवल 2 चीजें ली थी, स्टार्ट और स्टेप, स्टॉप। तो मैंने दूसरा कॉलन नहीं लगाया यहाँ पे। इसका मतलब क्या है, 0 से स्टार्ट होगा 4 तक जाएगा, यानी 0 1 2 3, और फोर्थ को इंक्लूड नहीं करेंगे। जीरो इंडेक्स पे क्या था, जी, ये 0, ये 1 2 3 4 5 6 7। सो 0 1 2 3 ये मेरा आउटपुट में आ गया। अब इसी तरह से मैंने यहाँ पे एक और स्टेप दे दिया। स्टेप मीन्स नहीं, मैं स्टेप की वैल्यू कुछ नहीं देती, इट मीन्स ये इंक्रीमेंट बाय 1 है। अगर मैंने स्टेप की वैल्यू 2 दी तो ये क्या हो रहा है, दो दो के डिफरेंस से आउटपुट आएगा। अगर मैंने किसी भी चीज स्टार्ट लिमिट नहीं दी तो बाय डिफॉल्ट स्टार्ट किससे होगा, 0 से होगा और एंड 6 पे होगा, एक का इंक्रीमेंट। जैसे अपन ने कल रेंज फंक्शन समझा था ना, सेम उसी तरह से ही। अगर मैंने एंड नहीं दिया, एंड मीन्स लास्ट तक जाएगा, लास्ट एलिमेंट तक। ओके सो दिस इज आवर स्लाइसिंग एंड यू कैन सी दिस स्लाइसिंग इज गिवन इन द मटेरियल आल्सो, यू कैन रीड फ्रॉम हियर आल्सो। ओके नाउ आई एम कमिंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, आफ्टर दैट आई विल क्लियर योर क्वेश्चंस, जस्ट वेट टिल नाउ। ओके हियर यू कैन सी द सिंपल स्ट्रिंग गो एड यू हैव टेक्नोलॉजीज 1 2 3 4 5, देन प्रिंट द एसटीआर। यू कैन सी वी कैन प्रिंट द सिंपली द कंप्लीट स्ट्रिंग। यहाँ पे मैं इसका आउटपुट देखूंगी तो ये कंप्लीट स्ट्रिंग आउटपुट में आ जाएगी। एक कैरेक्टर मुझे फर्स्ट लेना है ऐसे आ जाएगा, लास्ट लेना है ऐसे आ जाएगा। फर्स्ट टू फिफ्थ कैरेक्टर मुझे लेना है तो 1:5 में लिख सकती हूँ। फिफ्थ टू सेकेंड लास्ट कैरेक्टर तक मुझे जाना है तो फिफ्थ से स्टार्ट करके -2 तक हम जा सकते हैं। ओके एज यू कैन सी फ्रॉम द अबाउ आउटपुट, स्ट्रिंग इज हेटेरोजीनियस टाइप ऑफ डेटा टाइप, लाइक कि इसके अंदर हम नंबर्स भी रख सकते हैं, इसके अंदर हम स्पेस भी रख सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट अल्फा न्यूमेरिक चीजें आप इसके अंदर रख सकते हो। इससे हेटेरोजीनियस का मतलब ये है। इंडेक्सिंग ऑफ स्ट्रिंग, स्ट्रिंग की इंडेक्सिंग मैंने आपको बता दी 0 1 2 3 4 5 6 7 एंड रिवर्स इंडेक्सिंग। ओके फ्रॉम लेफ्ट टू राइट इज स्टार्टेड फ्रॉम 0 टू n, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट इज स्टार्टेड फ्रॉम -1 टू -n, n इज द लास्ट एलिमेंट ऑफ द स्ट्रिंग। बेसिक ऑपरेशंस ऑन स्ट्रिंग, अब हम आते हैं, हमने केवल स्ट्रिंग डिक्लेयर किया, प्रिंट किया और उसके एलिमेंट्स हमने एक्सेस किए, अभी तक हमने इतना ही किया। अब हम इसके कुछ और ऑपरेशंस लर्न करेंगे, उसके बाद आपके बहुत सारे क्वेश्चंस अपने आप सॉल्व हो जाएंगे। ओके str1 इज इक्वल टू पाइथन, str2 इज इक्वल टू स्ट्रिंग, देयर इज आई हैव टेकन 2 स्ट्रिंग्स, नाउ आई एम कॉनकेटिंग द स्ट्रिंग्स, स्ट्रिंग्स को कॉनकैट करना मुझे str1 प्लस str2, तो क्या होगा, दोनों कॉनकैट हो जाएंगे, आउटपुट देखोगे तो पाइथन स्ट्रिंग आउटपुट आ जाएगा। अब मुझे प्लस ऑपरेटर क्या करता है, कॉनकैट करता है, ठीक है। मल्टीप्लाई ऑपरेटर क्या करता है, str1 को 2 बार प्रिंट कर देगा। ओके ये
सिंपल सा ऑपरेशन हम अभी कर रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, डिलीटिंग एंड अपडेटिंग ए स्ट्रिंग। अब आप लोग इसको देख सकते हो, सिंपल स्ट्रिंग हमने ली। चलो हम उधर ले चलते हैं एग्जीक्यूशन में। डिलीटिंग एंड अपडेटिंग द स्ट्रिंग, ओके। हियर यू कैन सी एंड ओके, पाइथन प्रोग्रामिंग प्रिंट str1, str1 प्रिंट हो जाएगा। अब आप क्या कर रहे हो, str1 के अंदर सेकंड पोजीशन 0 1 2, सेकंड पोजीशन पे क्या है, टी है। टी की जगह आप ए अपडेट करना चाहते हो। str(1)@2=a, इसका मतलब ये है कि मैं टी की जगह ए डालना चाहती हूँ, बट यहाँ पे मुझे क्या मिलेगी, एरर। क्यों, यहाँ मुझे एरर मिलेगी, और वो एरर क्या बोलती है, str ऑब्जेक्ट डजंट सपोर्ट आइटम असाइनमेंट, स्ट्रिंग इज इम्यूटेबल, वी कैन नॉट चेंज ए पर्टिकुलर एलिमेंट पर्टिकुलर कैरेक्टर ऑफ ए स्ट्रिंग, दिस इज कॉल्ड द इम्यूटेबल, यू कैन नॉट अपडेट द एलिमेंट इन बिटवीन द स्ट्रिंग। आपको अगर कुछ अपडेट करना है, आप एक पूरी स्ट्रिंग दोबारा से डिक्लेयर करेंगे, एक अलग से ऑब्जेक्ट बनेगा उसका। क्लियर? रिदम इज आस्किंग मैम प्रिंट 3:0 इज एम्प्टी। रिदम, इट इज बेसिकली आप किसी भी स्ट्रिंग को लेते हो, लाइक मैं यहाँ पे इस स्ट्रिंग को लिखूं str1, str1 ब्रैकेट 3:0। व्हाट इज द सेंस ऑफ दिस, देखो आपकी जो इंडेक्सिंग, जो जो इंडेक्सिंग है वो कैसे चलती है, 0 1 2 3, लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट, तो आपको एक ऑर्डर में देना पड़ेगा ना। ऐसे थोड़ी आप एक लास्ट इंडेक्स, एक बीच में से इंडेक्स लिखा, अब आपने इसको स्टेप भी नहीं बताया, ये बाय डिफॉल्ट क्या करेगा, एक का इंक्रीमेंट करेगा, 3 से स्टार्ट करेगा, एक का इंक्रीमेंट करेगा तो 4 हो जाएगा, जो कि 0 से बड़ा है, कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही, इसलिए एम्प्टी आएगा। या तो आप ऐसा लिखते हो तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, -1 देना पड़ेगा, तो क्या होगा, 3 से स्टार्ट होगा, 0 तक चलेगा, उल्टे ऑर्डर में, रिवर्स ऑर्डर में आपको चलाना है तो आपको थर्ड पैरामीटर डालना पड़ेगा, स्टेप आपको देना पड़ेगा। बाय डिफॉल्ट स्टेप की वैल्यू होती है 1, और जब यहाँ पे मैं -1 की जगह 1 करती हूँ तो इसका कोई सेंस नहीं बनता, ये कोई स्ट्रिंग ही नहीं बनती। 3 से स्टार्ट होना, 0 पे एंड होना, और 1 का इंक्रीमेंट, 3 से 4 5 ऐसे चलेगी, वो 0 से बड़ी होगी, छोटी होगी नहीं, तो ये कभी चलेगी नहीं। गॉट इट? रिदम, एंड देन द जानवी आस्किंग गिव द एग्जांपल ऑफ कॉन्केटिनेशन, हियर इज अवेलेबल एग्जांपल ऑफ कॉन्केटिनेशन, वी हैव टेकन टू स्ट्रिंग्स str1 एंड str2 एंड कॉन्केट सिंपली प्लस प्लस बिटवीन टू स्ट्रिंग्स, दो स्ट्रिंग में आप प्लस लिख दो, कॉन्केट हो जाएगा। ओके, डेल एंड अपडेट इसमें कुछ नहीं होता चितकारा, डेल एंड अपडेट स्ट्रिंग में होता ही नहीं है, अपडेशन और डिलीट आप स्ट्रिंग में कर ही नहीं सकते, इट इज ए फिक्स ऑब्जेक्ट, यू कैन क्रिएट द न्यू ऑब्जेक्ट, डेल एंड अपडेट वी कैन डू इन द लिस्ट ओनली, कैन नॉट डू इन द स्ट्रिंग। ओके, नाउ कम टू द नेक्स्ट थिंग, बेसिकली व्हाट्स योर नेम चितकारा, यू वॉज टेलिंग टू अपडेट योर नेम, just tell me your name so that I'll call by that name only. Copy the string, I'll tell the chain, just wait. Okay, Sagun, okay. So now come to this. This is explained very well. You can read from here also. Now come to the deleting element. अब मैं आपको एक example बता रही हूँ. Deleting a element of a string means here what we are doing, we are deleting a complete string basically.
We are not deleting a particular element. Like you can see here. What we are doing, we declared a Python string deleting element of del str1 and then str1 creating new string and print str1. Here, if you try to print the str1, then there will be nothing. Because str1 is deleted completely. Okay. So basically, we are deleting the complete string by using the del keyword. For concat, we have plus. There is no need to use the another function. There is a plus concat the two strings, Mansi. Can two strings are same? Yes, two variables can point to the same object. Like str1 is equal to this, str2 is equal to str1. Both are the same and we can make a copy like this also. हमने एक स्ट्रिंग डिफाइन करी, दूसरे स्ट्रिंग को हमने उसी स्ट्रिंग में असाइन कर दिया। तो अभी क्या हुआ? बेसिकली दोनों स्ट्रिंग्स एक ही ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रही हैं और एक तरह से हम स्ट्रिंग वन की हमने कॉपी बना ली। बाकी दूसरे वे भी होते हैं कॉपी बनाने के। हाउ टू गिव द कॉन्केटिनेशन? कॉन्केटिनेशन के बारे में बहुत हो रहा है, मैं अभी बताती हूँ। ए इज इक्वल टू हेलो, ओके। बी इज इक्वल टू डब्ल्यू ओ आर एल डी, ओके। Here I'm concatting print a plus b. Okay, this is simple concat. Then what I will change, print a plus double quotes space. Ek main khali space ki string de di. Inke beech mein maine plus se aap concat karte ho. This is the concatenation. This is the example of concatenation. Okay. And then we can replace str into 2 by str1 plus str2, Krishan Kumar. No, this is the different. Str2 is different thing and str1, str, like str a plus b and a into 2. A into 2. Print. Okay, so simple print a plus b means they are concatenated and a into 2 means जो a जो string है वो दो बार repeat हो जाएगी, जितना भी 2, 3 आप जितना भी लिखोगे उतने बार repeat हो जाएगी. Okay, now coming to the topic, here the formatting strings, ये आप particular position formatting कर सकते हो string की. जैसे आप एक फॉर्मेट फंक्शन होता है स्ट्रिंग में, लाइक मैंने मेरे को पाइथन प्रोग्रामिंग लिखना है, बट पहले पाइथन लिखना है, पहले प्रोग्रामिंग लिखना है, कौन सी चीज मुझे किस पोजीशन पे लिखनी है, उसके लिए यहाँ पे फॉर्मेटिंग फंक्शन होता है. फॉर्मेटिंग फंक्शन में ये है कि जैसे मैंने यहाँ पे दो स्ट्रिंग ली, तो मैं यहाँ पे स्पेसिफाई कर रही हूँ ये मेरी जीरोथ स्ट्रिंग है फॉर्मेट फंक्शन के अंदर जो है, और ये मेरी वन फर्स्ट पोजिशन की स्ट्रिंग है. अब मैंने यहाँ पे कुछ, ये मेरा कॉलन डॉट फॉर्मेट ये फंक्शन है, इससे पहले मुझे पोजीशन देनी होती है. अगर मैं कर्ली ब्रेसेस में कुछ भी नहीं देती तो बाय डिफॉल्ट पहले जीरो पोजीशन की आएगी, फिर फर्स्ट पोजीशन की, यानी कि पाइथन प्रोग्रामिंग आउटपुट में आ जाएगा. अगर मैंने यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा वन और जीरो, मीन्स वन पोजिशन वाला पहले आएगा, जीरो पोजिशन वाला बाद में आएगा, तो क्या होगा इसका आउटपुट? प्रोग्रामिंग पाइथन. ओके, और इसके अलावा अगर आपने फॉर्मेट के अंदर जी इज इक्वल टू गो एडियो, टी इज इक्वल टू टेक्नोलॉजी, जे इज इक्वल टू जयपुर आपने लिखा है, और अब यहाँ पे इंडेक्सिंग क्या हो गई, एक तरह से जी टी जे, अब इसको आप ऑर्डरिंग दे सकते हो कि कौन सी चीज को आप पहले लिखना चाहते हो. दिस इज द सिंपल फॉर्मेट फंक्शन यू कैन यूज इन द स्ट्रिंग.
कि आपको स्ट्रिंग को कैसे अरेंज करना है। यस मयंक, वी कैन डू दिस। ए कॉमा बी इज इक्वल टू 2,6। वी कैन डू इस डू दिस। उदय इज आस्किंग क्वेश्चन, मैम आई हैव ए लिस्ट, जस्ट गाइस टेल मी दिस क्वेश्चन। ही हैज ए स्ट्रिंग गो एडू हब एंड ही वॉन्ट टू चेंज द स्ट्रिंग लाइक डी ई ओ जी यू एच यू बी, मीन्स ही इज डूइंग द रिवर्स हाफ ऑफ द रिवर्स एट द स्टार्टिंग ही इज डूइंग द रिवर्स डी ई ओ जी। ओके आई विल राइट इट like input is go edu hub and output should be d e o g u and u b. guys give me answer, most of you know this question, this answer I think. हमें इस input से ये output बनाना है, क्या करोगे आप? सिंपल स्लाइसिंग यूज करनी है आपको। एंड वी गॉट द अनदर क्वेश्चन फ्रॉम द महेश। ही इज आस्किंग मैम, I'm writing here the question, you guys can read. Ma'am, how we can divide a string in substrings in given a part like go edu hub, divide it into the four parts. So basically guys, you can simply solve these two questions, just give me output. First one, Rushikesh is given answer 4:0. देखो आप जब तक सेकंड क्वेश्चन का आंसर सोचो, मैं फर्स्ट का आंसर आपको बता देती हूँ, बहुत ही सिंपल है। और जो फर्स्ट सेकंड दोनों का आंसर कर लेते हैं प्लीज पिंग मी विद द आंसर, आई एम वेटिंग। गाइस आप लोग खुद प्रैक्टिस करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, मैं आंसर बता दूंगी नो इश्यू, बट आप एक बार ट्राई तो दो। क्वेश्चन क्या, क्वेश्चन आपको समझ आ रहा है? How we can divide a string in substrings in a given n part, like go edu hub, divided it into the four equal parts. And first one is go edu hub ka half part aapko reverse karna, half nahi karna. Hum log simply kya karenge? Like a is equal to go edu hub. Okay? Main ek bata deti hu, dusra aapko karna hai. A colon, like aapko half chahiye. तो आप क्या करोगे, पहले आप इसकी लेंथ फाइंड आउट करोगे। आपको आपको नहीं पता हाफ कितना है, लेंथ फंक्शन होता है जिससे आप स्ट्रिंग की लेंथ चेक कर सकते हैं। तो n इज इक्वल टू लेंथ ऑफ a, आपको लेंथ पता चल जाएगी। अब आप क्या करोगे, a कॉलन 0 to n, n बाई 2, यानी कि आप उसका हाफ कर लोगे। Like b is equal to n by 2, आप आपने कर लिया। अब आप यहाँ पे b लिख दोगे और इसको आप कॉन्कैट कर दोगे दूसरी आगे की स्ट्रिंग से। आगे की स्ट्रिंग क्या है, b। अब आपको कहाँ से लेना है, a ऑफ b और टिल एंड, इसको आप प्रिंट करोगे तो आई थिंक आपका आंसर आ जाएगा। Okay, run it. There is some error. I'll check it out. What is the error? Must be integer and have an index method. Yeah, I need to convert this into the integer. Int. Okay. What I have printed, A 0 colon B. And a b colon print b,
व्हाट इज द बी? बी इज ए फोर, 0 to 4। ओके रिवर्स करना है ना मुझे, 4 to 0, 4:0। ओके एंड देन मुझे कॉन्कैट करना है। ओके जस्ट वेट। ओके ओके आई नीड टू टेक द 4 से -1 लेना पड़ेगा ना मुझे, रिवर्स चल रहा है। सो दिस इज द यू यू डी ई ओ मुझे चलना पड़ेगा स्टार्टिंग तक ना। और मैं दूसरे भी तरीके दे सकती हूँ, बहुत सारे तरीके हैं इसके ना। क्या आंसर चाहिए मुझे? डी से चाहिए ना, मुझे 4 को इंक्लूड करना है, यानी कि 0, 1, 2, 3। तो मैं यहाँ पे 4 से स्टार्ट करना है, यानी मुझे 3 से स्टार्ट करना पड़ेगा, 3 से स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मेरा डी से आ जाएगा, डी ई ओ और जी। ई ओ जी ये मेरा आ गया, और आगे मैं आगे ऐसा कैसा कॉन्कैट कर सकती हूँ। प्लस a:, मुझे कहाँ से चाहिए? बी से चाहिए, टिल एंड। ओके सो दिस इज द आंसर, एंड यू कैन सम स्टूडेंट्स गिवन द करेक्ट आंसर, दैट इज ऑल्सो द करेक्ट। मैंने आपको एक सिंपलेस्ट वे से बताया है। आई थिंक सागर आपने प्रिंट करके देखा, दिस इज ऑल्सो द करेक्ट वन। एंड लेट मी जस्ट चेक इट। यस आप रिवर्स पे ले सकते हैं, नेगेटिव इंडेक्स यूज कर सकते हैं, आप किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं। ओके गाइस एंड जस्ट मैंने आपको, मैम प्लीज ट्राई इट वंस। महेश इज टेलिंग मी, व्हाट इज द महेश, व्हाट इज द प्रॉब्लम? महेश आई एम नॉट गेटिंग योर क्वेश्चन। आई थिंक आई हैव रिटन वन आंसर, देर विल बी टू मेनी आंसर्स, यू कैन राइट द अदर वे ऑल्सो। वन इज दिस एंड अनदर वन आई कैन राइट दिस वन ऑल्सो, द आंसर हियर वी नीड टू कॉन्कैट नॉट द कॉम, दिस इज ऑल्सो द आंसर। ओके सो देर आर लॉट्स ऑफ आंसर्स अवेलेबल। भूपेंद्र इज आस्किंग स्पेस अवेलेबल, स्पेस दिया ही नहीं ना आपने, यहाँ पे स्पेस दो तो स्पेस आ जाएगा। डबल कोट्स के अंदर आपको एक स्पेस देना होगा। ओके नाउ आई वांट द अनदर क्वेश्चन, हाउ वी कैन डिवाइड अ स्ट्रिंग इन सब स्ट्रिंग इन गिवन एंड पार्ट। मैं आप सबको भेज रही हूँ, आप लोग खुद सॉल्व करना एंड जस्ट सेंड मी द आंसर, दिस इज वेरी सिंपल। Give me the answer, guys. Didn't get the question, Rusikesh. एक स्ट्रिंग से आपको सब स्ट्रिंग बनानी है इक्वल पार्ट्स में, लाइक कि आपकी स्ट्रिंग की लेंथ अगर 8 है तो आपको 4 सब स्ट्रिंग बनानी है। या मानस इज यूजिंग इनबिल्ट फंक्शन। There are lots of ways to solve a particular question. This is the error, Manchi. In your answer, it is an error. You can take the length and then you can slice. Use of slicing and add all the slicing in the string.
नो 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 नो, दिस इज नॉट द आंसर. स्वाति, दिस इज फोर पार्ट एच सेड को एड यू हैव योर लेंथ जे इज इक्वल टू दिस रेंज. या यू कैन यूज द लूप. लेंथ फाइंड करना मैंने आपको बता दिया, आप लेंथ फाइंड आउट कर सकते हो, उसके बाद आप लूप के हेल्प से ये प्रिंट कर सकते हो. मुझे प्रॉपर आंसर चाहिए, किसी ने एग्जीक्यूट किया तो बताओ, अदरवाइज आई नीड टू राइट इट. आई हैव टू राइट, जस्ट प्लीज एग्जीक्यूट इट. स्वाति, जस्ट राइट योर आंसर. हैव यू एग्जीक्यूटेड इट? ओके, आई एम टेकिंग योर क्वेश्चन आंसर. सी इज एग्जीक्यूटेड. I'm running this one. I'll write it. Wait a minute. A is equal to go ahead you have, then find the length and then the use the loop. And this is the simple substrings. And you can use inbuilt functions also, there is no issue. But this is the simplest logic you can use. There are lots of ways available. You can use this also. हमने एक क्या किया यहाँ पे, एक लूप लगाया. लूप में हमने कहाँ तक लिया, जीरो से लेके लेंथ तक, और तीन दिन का इंटरवल हमने लिया. और अब हमें इसको इसको थोड़ा सिंपल लिख लो उज्जवल, कंट्रोल एक्स, ताकि सबको समझ आ जाए. बाकी लोगों को अभी इनबिल्ट ये चीजें समझ नहीं आती. ओके, एंड देयर इज अ And error. What is the syntax error? And one more bracket extra. This is the very simple answer. We are taking till the length and 3 days का हम interval ले रहे हैं, और यहाँ पे हम print क्या कर रहे हैं, I कॉलन आई प्लस थ्री. ओके, बहुत सारे वेज हैं इसको करने के. प्रवीण इज गिवन द अनदर एग्जाम्पल. डोंट बी कंफ्यूज, दिस इज वेरी सिंपल. तुम एक लूप ले सकते हो, लूप में प्रिंट कर सकते हो, और थोड़ा ऐसे थोड़ा स्वाति में हमने थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करा है, बट ठीक है, इट्स योर चॉइस कि आप कैसे सॉल्व करते हो. लॉजिक आपके खुद के होते हैं. ठीक है, नाउ आई एम कमिंग टू द टॉपिक. गाइस, बहुत हो गया डिस्कशन. देर आर लॉट्स ऑफ फंक्शंस अवेलेबल इन द स्ट्रिंग. वी आर वेरी स्लो. स्ट्रिंग डॉट लोअर केस, स्ट्रिंग डॉट अपर केस, स्ट्रिंग डॉट इंडेक्स, रिप्लेस, ये सारे फंक्शंस आप देख सकते हो. ये सारे फंक्शंस हम यूज कर सकते हैं स्ट्रिंग में. बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, हमने यहाँ पे कुछ एक की लिस्ट दी है. जैसे मैंने आपको str.length एक लेंथ फाइंड करके दिखाई थी अभी, तो इसी तरह से आप बहुत सारे फंक्शन यूज कर सकते हो. वी कैन ऑल्सो एक्सेस द स्ट्रिंग एलिमेंट्स यूजिंग लूप, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट गाइस. यहाँ पे हम लोग सिंपली जैसे रेंज फंक्शन यूज करते थे अभी तक हम, अब हम क्या करेंगे, रेंज फंक्शन की जगह हम सीधा स्ट्रिंग यूज कर सकते हैं. जैसे यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिंग डाले, अब क्या हो रहा है, लेटर इन, यहाँ पर रेंज की जगह आप सीधा स्ट्रिंग डाल सकते हो. या तो आप स्ट्रिंग को किसी वेरिएबल में लेके यहाँ वो वेरिएबल लिख सकते हो, और आप यहाँ पर टोटल स्ट्रिंग भी लिख सकते हो. कंट्रोल एक्स इज इक्वल टू दिस एंड इन ए, नाउ यू कैन राइट दिस. दिस इज सिंपली मैंने एक स्ट्रिंग डिक्लेयर करी, और अब मैं लूप कैसे चला रही हूँ, फोर लेटर इन ए. यहाँ पे मैंने रेंज नहीं लगाया. अब यहाँ पे क्या होगा, लेटर में सबसे पहले क्या आएगा, जी. पहले क्या आ रहा था, इंडेक्स आता था. देखो, दो तरह से हम एक लूप बना सकते हैं, मैं आपको एक सिंपल वे में समझाती हूँ.
सबसे पहले आप क्या करते हो, ए इज इक्वल टू गो एड यू हैव, ठीक है। अब इसका लूप लिखने का तरीका है फॉर लूप आई इन रेंज इन ब्रैकेट 0, अभी मेरे को पता है कि इसकी लेंथ 8 है, ठीक है। रेंट आई कॉमा ए ऑफ आई, ओके। हियर यू कैन सी इंडेक्स आ जाएगी आपके पास और इंडेक्स के करस्पॉन्डिंग वैल्यू आ जाएगी। ये आप जो अभी तक आपने लूप सीखा उसके अकॉर्डिंग आप स्ट्रिंग को कैसे एक्सेस करेंगे। दूसरा वे क्या होता है, आप स्ट्रिंग में लूप ऐसे भी लगा सकते हैं, आई इन ए कॉलन रेंट आई। यहाँ पे क्या होगा आपके पास, यहाँ पे आपके पास इंडेक्स नहीं आएगी। आई में ए से पहला एलिमेंट उठाएगा, पहला एलिमेंट क्या है, जी, फिर O, फिर E, D, U, H, U, V। इस तरह से ये एक एक एलिमेंट को उठाएगा और फिर वो एलिमेंट्स प्रिंट हो जाएंगे। सिंपल, आई थिंक आपको स्ट्रिंग का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। स्ट्रिंग में हम लूप कैसे यूज कर, पहले आपको स्ट्रिंग डिक्लेयर करना आता है, लूप रेंज फंक्शन की हेल्प से कैसे, ये इंडेक्स आ रही है यहाँ पे आई, आई की वैल्यू 0, 1, 2, 3, 4, 5, तो ए ऑफ 0, ए ऑफ 1, ए ऑफ 2, इस तरह से आप एक्सेस कर रहे हो। दूसरा है आप सीधा यहाँ पे स्ट्रिंग दे रहे हो, तो ये एक एक एलिमेंट एक्सेस करेगा। अगर आपके स्ट्रिंग में बीच में स्पेस है तो ये स्पेस भी देगा आपको, जैसे देखो यहाँ पे एक स्पेस भी आ गया, ये एक एक कैरेक्टर को एक्सेस करेगा। गॉट इट? ये सिंपल आपने लूप लिखा है, एक सिंपल लूप रेंज से आप जानते हो, दूसरे लूप में हम सीधा एक स्ट्रिंग लिख लेते हैं। इसका मतलब ये होता है कि स्ट्रिंग का एक एक एलिमेंट, ये भी एक एक तरह से ये भी एक स्ट्रिंग काइंड ऑफ जनरेट करता है जिसमें 7-8 वैल्यूज हैं जो आपने रेंज के अंदर दी, और यहाँ पे ये वैल्यूज हमने यहाँ जो डिक्लेयर की हैं वो आ जाती हैं पूरी की पूरी। तो ये आई का मतलब पहली वैल्यू, यहाँ पे इंडेक्स नहीं आएगी, सीधी वैल्यू आएगी, ठीक है। ये आप यहाँ से पढ़ सकते हो, सो दिस इज ऑल अबाउट द स्ट्रिंग। मैंने मैक्सिमम चीजें कवर करने की ट्राई की है। स्ट्रिप फंक्शन, खुशबू इज आस्किंग ए क्वेश्चन, कैन यू गिव द एग्जांपल ऑफ स्ट्रिप फंक्शन। स्ट्रिप फंक्शन क्या करता है, स्पेस एलिमिनेट करता है। मैं आपको एक एग्जांपल दे देती हूँ, जैसे ए इज इक्वल टू स्पेस जी स्पेस ई डी यू स्पेस हब, और मैंने स्टार्टिंग में भी स्पेस दिया है, एंड में भी स्पेस दिया है, और बीच में भी 2 स्पेस दिए हैं, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इसको यूज करना है। सो ए डॉट क्या था, स्ट्रिप था ना, स्ट्रिप, ठीक है, ए इज इक्वल टू एंड प्रिंट ए, ओके। सो वॉट इट विल प्रिंट, ये मेरे स्टार्टिंग के और एंड के स्पेस हटा देगा, बीच के स्पेस आएंगे। अब आप इसको है ना, स्ट्रिप में 2 फंक्शन होते हैं, सिंपल स्ट्रिप क्या करेगा, इसका आगे का और पीछे का स्पेस रिमूव कर देगा। तो ये सिंपल स्ट्रिंग, आप इसकी लेंथ देखोगे ना तो आपको पता चल जाएगा, ए कॉमा लेन ऑफ ए, ठीक है, सॉरी। और आप यहाँ पे प्रिंट ए कॉमा लेन ऑफ ए, दोनों चीजें आप प्रिंट कर रहे हो। देखो पहले वाली में आपकी लेंथ है, ये पूरी स्ट्रिंग आ रही है, और यहाँ पे देख सकते हो आप एक स्पेस आ रहा है स्टार्टिंग में और एक स्पेस आ रहा है एंड में, और इसकी लेंथ आ रही है 12। स्ट्रिप आपने किया उसके बाद इसकी लेंथ आ रही है 10, यानी कि स्टार्ट का स्पेस हट गया और स्टार्ट का हट गया और एंड का स्पेस हट गया। इसमें और भी फंक्शन होते हैं, ये सिंपल स्ट्रिप है, ये दोनों साइड से स्पेस हटाता है। अगर मैं एल स्ट्रिप लेती हूँ तो ये लेफ्ट साइड का स्पेस हटाएगा, 11 आ जाएगी, एंड मैं आर लेती हूँ तो आर स्ट्रिप राइट साइड का स्पेस हटाएगा। बहुत सारे फंक्शन होते हैं गाइस, सब आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आप देख सकते हो डॉक्यूमेंटेशन से जिसकी आपको नीड पड़ती है, ओके।
सो दिस इज अबाउट द स्ट्रिंग. नाउ आई एम कमिंग टू द लिस्ट. मैं आपको अभी थोड़ा लिस्ट भी कवर करूंगी. मैं स्लाइसिंग जो स्ट्रिंग में होती है वो कि वो लिस्ट में होती है. ठीक है. अब हम लोग क्या कर रहे हैं बेसिकली, हमने स्ट्रिंग पढ़ा. स्ट्रिंग क्या था? एक आप डबल कोट्स या सिंगल कोट्स में जो भी आप वैल्यू डिक्लेयर कर रहे हो, एक फिक्स वैल्यू, चाहे आप यूजर इनपुट ले लो, एक ही बात है, बट एक फिक्स वैल्यू होती है. अब ये म्यूटेबल इम्यूटेबल टाइप मैंने आपको बताया. अब अपन आते हैं लिस्ट पे. लिस्ट इज अ जनरल डेटा स्ट्रक्चर वाइडली यूज इन पाइथन प्रोग्राम. दे आर फाउंड इन अदर लैंग्वेजेस, रेफर टू एज डायनेमिक एरेज. बेसिकली ये एक तरह से आप कह सकते हो एरे है. बस डिफरेंस एरे और लिस्ट में क्या होता है, लिस्ट में हेटरोजीनियस डेटा टाइप हो सकता है. एरे में क्या होता था, इंटीजर का ही कलेक्शन होता था, फ्लोट का ही कलेक्शन होता था. यहाँ पे क्या हो सकता है, इंटीजर भी हो सकता है, स्ट्रिंग भी हो सकती है, फ्लोट भी हो सकता है, एक कॉम्बिनेशन ऑफ वैल्यूज हो सकती है. हम लोग यहाँ पे ये सारा कंटेंट आपके साथ है, आप खुद दोबारा से इसको पढ़ सकते हो. ई इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5. तो मेरे पास ये वैल्यूज आ जाए, ये कि लिस्ट डिक्लेयर हो गई. लिस्ट बेसिकली हम कैसे डिक्लेयर करते हैं, मैं आपको थोड़ा इधर से समझाती हूँ. हमारे लिस्ट पे ठीक है, एल इज इक्वल टू स्क्वायर ब्रैकेट. स्क्वायर ब्रैकेट में क्या होता है, एक एम्प्टी लिस्ट होती है. अगर आप प्रिंट एल करोगे तो ये एक एम्प्टी लिस्ट होगी. तो आपको जब भी कोई लिस्ट डिक्लेयर करनी है, आपको स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वैल्यूज डालनी है. अभी मैंने कुछ भी वैल्यू नहीं डाली तो ये क्या था, एक एम्प्टी लिस्ट थी. अब मैं क्या कर रही हूँ, एल इज इक्वल टू ब्रैकेट में मैंने वैल्यूज दे दी 1, 2, 3, a. ठीक है. नाउ आई एम प्रिंटिंग एल. ओके सो एक्चुअली मेरी पहले से एक जो मैंने डिक्लेयर कर रखी थी, एक स्ट्रिंग थी, इसलिए वो पूरी स्ट्रिंग आ गई यहाँ पे. ठीक है, ये भी अच्छा है, आपको दिखने में अच्छा लगेगा, समझ भी आ जाएगा. यहाँ पे क्या हुआ, इट इज ए कलेक्शन ऑफ इंटीजर वैल्यूज एंड स्ट्रिंग. मैंने क्या डाला, 1, 2, 3, a. ए क्या था मेरा, ए मेरी एक स्ट्रिंग थी. तो जो स्ट्रिंग थी वो यहाँ पे आ गई. और लास्ट स्ट्रिंग क्या थी, आर स्ट्रिप. आर स्ट्रिप में क्या था, लेफ्ट साइड का स्पेस तो आ गया, राइट साइड का हट गया. तो बेसिकली इसमें चार वैल्यूज हैं, 1, 2, 3 और गोएडियो. हाँ ठीक है. अब इसकी इंडेक्सिंग कैसे होती है, 1 है 0, मतलब इसकी इंडेक्स है 0, 1, 2 एंड 3. अगर मैं इसको प्रिंट करती हूँ, प्रिंट एल ऑफ 0, तो ये मुझे क्या आउटपुट देगा, सॉरी ओ लिख दिया मैंने इन प्लेस ऑफ 0, ये मुझे 1 देगा. 0 की जगह मैं 1 लिखूंगी तो ये मुझे आउटपुट देगा 2, एंड 2 लिखूंगी तो 3, एंड 3 लिखूंगी तो क्या आएगा, गोएडियोहा. बेसिकली ये एक लिस्ट है, 1, 2, 3, गोएडियोहा. इसकी इंडेक्सिंग है 0, 1, 2, 3. और इसकी रिवर्स इंडेक्सिंग क्या है, -1, -2, -3, -4, राइट टू लेफ्ट. ओके अगर मैं -1 लिखती हूँ यहाँ पे तो लास्ट एलिमेंट आ जाएगा. और जो स्लाइसिंग मैंने वहां पे यूज की थी, सेम स्लाइसिंग हम यहाँ पे यूज करते हैं. स्लाइसिंग आई डोंट थिंक कि मुझे दोबारा से एक्सप्लेन करने की जरूरत है. अब हमें कुछ यूजर इनपुट लेना है. मैं चाहती हूँ मैं लिस्ट यूजर्स इनपुट लूँ, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यूजर इनपुट ए लिस्ट. ओके सबसे पहले मैं एक एलिमेंट लेती हूँ, एक ए मैंने बहुत ले लिया, आर लेती हूँ मैं. आर इज इक्वल टू, मैं इंटीजर वैल्यूज लेना चाहती हूँ तो मैं इंट फंक्शन ले लेती हूँ यहाँ पे. और अगर आप कुछ नहीं लिखोगे तो बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग वैल्यू जाएंगे. एंटर ए वैल्यू. ठीक है, इससे क्या है, मुझे एक वैल्यू मिलती है, बट मुझे क्या चाहिए, एक लिस्ट में बहुत सारी वैल्यूज डालनी है. तो मैं सबसे पहले क्या करूंगी, सबसे पहले आपको एक एम्प्टी लिस्ट डिक्लेयर करनी पड़ती है. जब आप किसी लिस्ट में कुछ भी वैल्यूज डालते हो, आपको सबसे पहले एक एम्प्टी लिस्ट डिक्लेयर करनी पड़ेगी. ओके आफ्टर दैट व्हाट यू नीड टू डू, यू नीड टू राइट ए लूप फॉर आई इन रेंज. आपको कितने एलिमेंट्स ऐड करने हैं,
ये आप यूजर से इनपुट भी ले सकते हो, डायनेमिक भी रख सकते हो, स्टैटिक भी रख सकते हो. लाइक मैंने यहाँ पे 5 लिखा है, तो ये मेरे से 5 एलिमेंट इनपुट में लेगा. यहाँ पे आप एक वेरिएबल ले सकते हो यूजर से इनपुट लेके. अब मैं क्या करूंगी, अब मैं यूजर से इनपुट लूंगी आर, ठीक है, और इस आर को मुझे किस में डालना है, एल में. एल डॉट, यहाँ पे एक फंक्शन होता है अपेंड. अपेंड फंक्शन एलिमेंट्स ऐड करता है एट द एंड, ठीक है. अब मैं क्या प्रिंट करूंगी, प्रिंट एल. ओके, नाउ आई एम एग्जीक्यूटिंग इट. पोस्ट आई हैव गिवन 1, 10 दे देती हूँ मैं, थोड़ा डिफरेंट लगेगा. सॉरी, व्हाट हैपेंड, ओ आई हैव नॉट रिटन द आर हियर. 10, 20, 30, 40. मैंने लूप में दिया इसलिए ये मेरे से 5 बार इनपुट मांग रहा है. पहली बार इसने इनपुट मांगा, आर में गया, आर को अपेंड कहाँ कर दिया, एल में, यानी कि एल में क्या वैल्यू आ गई, 10. फिर एल में क्या वैल्यू आ गई, 10 तो थी, 20 और आ गई, 30 आ गई, 40 आ गई. आपको मैं यहाँ पे एल को, इंटरमीडिएट एल को प्रिंट करा सकती हूँ, ठीक है. 10, 20, 30, 40, ओके, 50. सो दिस इज द कंप्लीट लिस्ट, हाउ कैन ए यूजर इनपुट. इससे आपको क्या समझ आया, एक तो बेसिकली आपके अपेंड नया फंक्शन आया, आपको किसी लिस्ट में कोई वैल्यू ऐड करनी है, नई वैल्यू डालनी है, तो अपेंड फंक्शन यूज करते हैं. अपेंड के ब्रैकेट में हम वो वैल्यू जो हमें डालनी है, और यहाँ एल उस लिस्ट का नाम जिस लिस्ट में आपको वैल्यूज अपेंड करनी है, लिस्ट का नाम डॉट अपेंड, अपेंड के ब्रैकेट में जो वैल्यू आप ऐड करना चाहते हो. ओके, हियर व्हाट आई हैव टेकन, इनपुट मैंने लिया 10, 10 अपेंड हो गया एल में, एल क्या हो गया अब 10. नेक्स्ट इनपुट मांगा, इनपुट आया 20, 10, 20 हो गया. एट द एंड कंप्लीट लिस्ट मेरी क्या आ गई, 10, 20, 30, 40, 50. सो आपको समझ आ जाना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, एक तो अपेंड फंक्शन समझ आ जाना चाहिए आपको, और एक लिस्ट में कैसे लूप चलाते हैं. सिंपल, अभी मैंने सिंपल बताया. एंड नाउ आई एम कमिंग टू योर क्वेश्चंस गाइस, जस्ट वेट. गणेश इज आस्किंग अपेंड टेक्स हाउ मेनी पैरामीटर्स. अपेंड टेक्स ओनली द वन पैरामीटर. ओके, एंड पुष्पेंद्र इज आस्किंग मैम वी राइट रो अंडरस्कोर इनपुट और ओनली इनपुट. पुष्पेंद्र यू नीड टू राइट ओनली इनपुट. रो अंडरस्कोर इनपुट वॉज इन द Python 2. पाइथन 2 में जब हम यूजर इनपुट लेते थे, दे वॉज ओनली द रो फंक्शन वॉज रो अंडरस्कोर इनपुट. ओके, एंड खुशबू इज आस्किंग बाई यूजिंग द अपेंड वी एड. यस, वी आर एडिंग ए एलिमेंट. ओके ओके गाइज, क्लियर. नाउ आई एम गोइंग अहेड. सॉरी, स्ट्रिंग इट इज नॉट द स्ट्रिंग एंड दिस इज द लिस्ट. लिस्ट मैंने ओपन नहीं किया. सो लिस्ट इज सिंपली, मैंने एक अपेंड फंक्शन आपको बता दिया. यहाँ पे आप अपेंड के एग्जाम्पल देख सकते हो, सारे एग्जाम्पल्स हैं. ओके, एंड देन अपेंड फंक्शन के बारे में पूरा लिखा हुआ है. मैंने आपको स्लाइसिंग भी बता दी, जो स्लाइसिंग हम उसमें यूज करते हैं, सेम स्लाइसिंग हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं. जैसे मैं यहाँ पे और बता देती हूँ एक बार, आप प्रिंट करना चाहते हो प्रिंट लाइक एल, एक एक एलिमेंट तो आपने प्रिंट कर लिया, 2:4, तो ये क्या हो देगा आपको, सेकंड और थर्ड एलिमेंट. ओके, एंड फंक्शंस. अब मुझे क्या करना है, मैंने एक और लिस्ट बना ली, एल मैंने बना रखी थी, अब मैं एक L1 बना रही हूँ जिसमें मैं डाल रही हूँ A, B, ठीक है. एल में मेरा है 10, 20, 30, 40, 50. L1 में मेरा है A, B. ओके, नाउ व्हाट आई नीड टू अपडेट ए लिस्ट. लाइक अब मुझे क्या करना है, सिंपल, एक फंक्शन मैंने अपेंड यूज किया, नेक्स्ट फंक्शन आई एम कमिंग टू द एक्सटेंड. एक्सटेंड द लिस्ट बाय अपेंडिंग एलिमेंट्स फ्रॉम अनदर एनुमरेबल. क्या होगा, यहाँ पे आपके पास दो लिस्ट होंगी, एक्सटेंड लिस्ट बाय अपेंडिंग ऑल द एलिमेंट्स फ्रॉम बी. ए लिस्ट में बी के सारे एलिमेंट्स ऐड हो जाएंगे. लाइक हाउ, दिस इज सिंपली लाइक, मैं एल लिस्ट में मुझे ऐड करना है एल डॉट एक्सटेंड
अभी आप एक एक एलिमेंट ऐड कर रहे थे तो आप अपेंड यूज कर रहे थे, अब आप एक पूरे लिस्ट ऐड करेंगे, यू आर गोइंग टू ऐड ए कंप्लीट लिस्ट। ओके, एल एल को मैं प्रिंट कर रहा हूँ। जुपिटर में मुझे एक सिंगल एलिमेंट को प्रिंट करने के लिए प्रिंट फंक्शन में डालने की जरूरत नहीं, वो डायरेक्टली मुझे दे देगा। सो बेसिकली व्हाट हियर लाइक एल वन, जस्ट अ सेकेंड, एल वन में 8 कैसे आया? एल वन मैंने रन नहीं किया क्या? ओके, ए भी मेरा एक वेरिएबल है गाइस। ए कॉमा बी, ओके आई एम रनिंग इट अगेन। दिस 10, 20, 30, 40, 40 and 50, ओके पांच वैल्यूज मैंने इसमें ले ली। And then I'm printing this L1, extend this, this. Here you can see L is 10, 20, 30, 40. मेरा एक साथ टाइप हो गया था 40, 50 and next list is L1 is A, B. So एक कंप्लीट लिस्ट हमने एक्सटेंड कर दी दूसरी लिस्ट में। There are lots of functions available. Similar function, there is no similar function to the append. Append is the only function. Okay? आपको बार बार इनपुट नहीं लेना। ऋषिकेश is asking one question. I don't want to take input again and again. Okay? So इसके लिए मुझे क्या करना पड़ता है? आप लोग क्या करो? एक string में input ले लो। देखो मैं एक shortcut बताती हूँ आपको। जैसे मैंने क्या किया? S1 में एक input ले रही हूँ। S1 input, ठीक है? और एक फंक्शन होता है मेरे पास स्प्लिट। सो एल इज इक्वल टू एस वन डॉट स्प्लिट। स्प्लिट क्या करेगा? आपकी स्ट्रिंग को लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा। कैसे? देखो यहाँ पे इनपुट मेरे से लिया, मैंने मेरे को इनपुट लेना 1, 2, 3, 4, 5, 6 और देन ए और बी। ओके, ये इनपुट मैंने लिया। अब मैं एल को प्रिंट करा रही हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इनपुट मैंने लिया। इनपुट मैंने कैसे लिया? एक मैंने स्ट्रिंग ली स्पेस छोड़ के। आपको कुछ डिलिमिटर देना पड़ेगा उसके बीच में। जैसे मैंने यहाँ पे स्पेस दिया, अदरवाइज तो वो सारे एक स्ट्रिंग में एक कंप्लीट मतलब सारे ज्वाइन हो जाएंगे। मैंने एक एक स्पेस दे के इनपुट लिया, फिर मैंने उसको क्या किया, उस स्ट्रिंग को स्प्लिट कर दिया। देख यहाँ पे आपको डिलिमिटर देना है, जैसे स्पेस। अब मैं ले रही हूँ 1, 2, 3, 4, 5, पांच ही एलिमेंट्स लिए मैंने और अब मैं एल को प्रिंट कर रही हूँ। एस में मैंने इनपुट लिए 1 space, 2 space, 3 space, 4 space, 5। ये मेरी एक एक स्ट्रिंग है एस वन। अब स्ट्रिंग से मुझे लिस्ट बनानी है। एस वन डॉट स्प्लिट फंक्शन को मैं यूज करूंगी और उसके ब्रैकेट में सिंगल कोट्स में मैं डिलिमिटर दूंगी, यानी कि जो मैंने इनके बीच में दिया, लाइक मैंने स्पेस दिया है या कॉमा दिया। स्पेस दिया तो यहाँ स्पेस लिखूंगी। अगर मैंने 1, 2, 3 ऐसे लिखती मैं 1, 2, 3, 4, 5 तो ये क्या होता? अब ये एक ही एलिमेंट बन गया क्योंकि मैंने यहाँ पे स्पेस दिया, स्पेस सेपरेटेड कोई एलिमेंट इसको मिला नहीं, तो ये पूरा एक ही एलिमेंट बन गया। अब मुझे इसको अलग अलग करना है तो ये क्या होगा? कॉमा 1, 2, 3, 4, 5। अब आप लोग देख सकते हो 1, 2, 3, 4, 5। ओके, दिस इज द शॉर्टकट। यू कैन टेक ए इनपुट एज ए स्ट्रिंग and you can split that string to the list. Okay guys, Sagun, I think you got it now. Pushpinder, don't ask the question of libraries, just wait, I'm coming to each and everything. Okay, so this is the basic of the like आपको list कैसे, दो functions बताए मैंने आपको list में, एक extend, एक
अपेंड, और कैसे डिक्लेयर करते हैं, कैसे यूजर इनपुट लेते हैं, कैसे स्ट्रिंग से लिस्ट बनाते हैं आप, एंड कैसे एक्सेस करते हैं, स्लाइसिंग करते हैं. ओके, एंड देर आर लॉट्स ऑफ फंक्शंस अवेलेबल दैट यू कैन प्रैक्टिस, लाइक इंडेक्स. इंडेक्स आपको क्या देगा, लाइक ए डॉट इंडेक्स 7 है, तो 7th इंडेक्स पे ए लिस्ट में जो वैल्यू है वो आपको रिटर्न हो जाएगी. ओके, इंसर्ट, आप पर्टिकुलर इंडेक्स पे कोई वैल्यू लेना चाहते हो, लाइक मैं छोटे छोटे एग्जाम्पल्स यहाँ पे ले लेती हूँ. एल एल डॉट इंडेक्स, और मैंने यहाँ पे डाला 2, तो क्या आउटपुट आएगा? सॉरी, 2 इज नॉट इन लिस्ट, 0, 1, 2. What happened? This is again. Yes, yes. Actually, it is a string, huh? मुझे 2 की इंडेक्स चाहिए, बट 2 मेरा क्या है, एक स्ट्रिंग है. स्ट्रिंग है इसलिए मुझे इसे सिंगल कोट्स में देना पड़ेगा. इंडेक्स मुझे क्या देगा, इस पर्टिकुलर आइटम की इंडेक्स नंबर. इसकी इंडेक्स क्या है, 0, 1. तो ये इसकी इंडेक्स है 1, इसलिए इसमें आउटपुट आ गया 1. ओके, एंड मुझे पर्टिकुलर इंडेक्स पे कुछ इंसर्ट करना है, एल डॉट इंसर्ट. यू कैन प्रैक्टिस ऑल दीज थिंग्स. ओके, आई एम लीविंग दिस पार्ट. आपको इंसर्ट करना, आप यहाँ से एग्जांपल्स देख सकते हैं. ओके, पॉप, आपको लास्ट एलिमेंट मतलब कौन सा एलिमेंट है आपको उसमें से डिलीट करना है. पॉप आप रिमूव करते हो बेसिकली, बाय डिफॉल्ट आप कुछ नहीं दोगे तो लास्ट एलिमेंट होगा. रिमूव, पर्टिकुलर वैल्यू आपको रिमूव करनी है. रिवर्स, आप लिस्ट को रिवर्स कर सकते हो, शॉर्ट कर सकते हो. काउंट, 7, 7 कितनी बार अपीयर हुआ उस लिस्ट में. ओके, यू कैन प्रैक्टिस दीज थिंग्स. These are the simple things. And there is the attribute getter and item getters. इनकी help से भी हम इसको short कर सकते हैं. Clear, replicate, eliminate, copying. बहुत सारे functions होते हैं list में. And list is, I can say, backbone of Python. आपको list बहुत अच्छे से आनी चाहिए. आप list learn कर लेते हैं तो आपको बहुत सारी चीजें clear हो जाती हैं. Okay? Now I'm coming to the next topic of list slicing that I have already covered. Slicing मैंने पूरी cover कर ली है. ये मैंने string में ही आपको समझा दी थी. तीन चीजें होती हैं इसमें, start, stop और index step. Here you can see reversing a list, shifting a list using slicing. ये सारी चीजें आपको समझ आ जाएंगी. Accessing values in nested list. This is very important. आप कैसे list के अंदर list है तो उसकी values कैसे access करेंगे? Suppose I'm taking the example of this. मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पर. एक लिस्ट मैंने ली जिसके अंदर मल्टीपल लिस्ट है, लिस्ट ऑफ लिस्ट. यानी आप यहाँ से देख सकते हो, ये एक लिस्ट है, ये भी दो लिस्ट है, इसके अंदर भी जितने स्क्वायर ब्रैकेट है उतनी लिस्ट है. आपके पास एक स्क्वायर ब्रैकेट है आउटर, इसका मतलब ये कंप्लीट एक लिस्ट है. फिर इसके एलिमेंट्स कॉमा सेपरेटेड है, ठीक है. लिस्ट के एलिमेंट्स हमेशा कॉमा सेपरेटेड होते हैं. सो पहला एलिमेंट है इसका ये इतना. अब इस एलिमेंट में भी दो लिस्ट है. अब आप सबसे पहले इस एलिमेंट की इंडेक्स क्या, 0. ए लिस्ट ऑफ 0 आप एक्सेस करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, सिंपली दिस वन. सॉरी, अनएक्सपेक्टेड इंडेंटेशन. ओके ओके, जीरोथ इंडेक्स पे आप एक्सेस करेंगे 1, 2, 3, 4, आपको ये फर्स्ट एलिमेंट मिलेगा, राइट. अब आपको इस फर्स्ट एलिमेंट में से भी चीजें चाहिए, लाइक इसके अंदर फिर से लिस्ट है, तो इसका जीरोथ एलिमेंट ये है और इसका फर्स्ट एलिमेंट ये है. ओके, सो हियर आई एम टेकिंग 0. अगर मैं इसको प्रिंट करूंगी तो 1, 2 आ गया. मुझे केवल 2 चाहिए तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगी, एक और इंडेक्स लिखूंगी. ये 0 है, ये 1 है, मैं यहाँ 1 लिख देती हूँ.
एक पार्टिकुलर आइटम मैं निकाल सकती हूँ इसमें से, गॉट इट? यू कैन प्रैक्टिस दीज थिंग्स, इटरेशन इन लिस्ट, ये चीज मैं आपको ऑलरेडी स्ट्रिंग में बता चुकी हूँ कि आप लिस्ट में लूप कैसे लगाते हैं। सिंपल, आपने एक लिस्ट ली, आई इन एल वन, आई को आप प्रिंट करोगे पहला एलिमेंट, दूसरा एलिमेंट, तीसरा एलिमेंट, चौथा एलिमेंट। ओके गाइज, सो दिस इज ऑल अबाउट द लिस्ट एंड स्ट्रिंग। टूडे वी हैव कवर्ड टू इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, लिस्ट एंड स्ट्रिंग। ओके, सो यू नीड टू डू लाइक यू नीड टू रिवाइज दीज टू टॉपिक्स। ओके, Swati is asking, this training is on machine learning or only on Python? This is on both. You can see the course content. There is given the course content in the like in machine learning module. You can see that we are covering 50-50 both. Okay. Yeah, today's class is only for the Python. In the starting 5 days, I'll cover the Python. After, in the last 5 days, I'll cover the machine learning. Okay? Python is very important to start the machine learning. First, you should know that. Content is given to site. You can see that we will be limited to that content. We are bounded to that content only. I'll cover that content only in this training. Yes, 10 days live classes only. And if you want to learn like more about the deep learning, all these things, there are the other modules also available in our training part. You can go to there and you can see the contents that we will cover in the different trainings. Like here, you can go to the online summer training in Python, AI, ML, deep learning. So you got this training free of cost. And there are the some other trainings available that you can opt for that also if you want. And for the RTU students, their university requirement is 45 days training. So our new batch is going to start from 1st of May to 15th June, 45 days training. If you want, then you can join that batch also. Okay, most of the universities want 45 days training. So for the BTech students, I'm telling. So you can do that. And in that also, we cover the deep learning. So deep learning is also very important. You can see the module given over the website. And if you want, if you like any module, you can opt that. Different courses, Rahul, there is some courses are paid and some are free. Okay. You can see over the website. And we are providing within the minimum fees, that is like our 15,000 course, we are providing in the 3,000 only. आप लोग देख सकते हो, जैसे आपको ये बैच अभी फ्री में अलॉट हुआ था, फ्री ऑफ कॉस्ट,
आप लोगों ने एक ड्यूरेशन में रजिस्ट्रेशन कर लिया, जिन्होंने कल तक रजिस्ट्रेशन किया था उनको ये बैच फ्री ऑफ कॉस्ट अलॉट हुआ था। नाउ दिस बैच इज पेड। अगर आगे कोई इस ट्रेनिंग को ज्वाइन करता है मशीन लर्निंग, एम आई ऑडिबल नाउ? शिवांश आपको कहाँ एरर आ रही है, कैन यू प्लीज एक्सप्लेन? राज आप एक बार स्टडी करेंगे खुद से तो आपको समझ आ जाएंगी चीजें। भूपेंद्र आपको शॉर्टिंग अभी एक बार ट्राई करना पड़ेगा। एक्चुअली क्या है उसके लिए एक पूरी क्लास चाहिए, इतना थोड़ा सा मैं लिमिटेड बाउंड हूँ कंटेंट से तो मैं एक एक चीज पे नहीं जा पाऊंगी। व्हेन आई ट्राई टू रन द मॉड्यूल इवन इफ इट इज ए लॉजिकली राइट इट जस्ट शोज अस ए मैसेज विद इनवैलिड सिंटेक्स। आप कौन से कोड को रन कर रहे हैं जिसमें आपको प्रॉब्लम आ रही है? व्हेन आई ट्राई टू रन द मॉड्यूल इवन इफ इट इज ए लॉजिकली राइट इट जस्ट शोज यहाँ पे मैसेज विद इनवैलिड सिंटेक्स। यस टूडेज क्लास इज एंड नो आई एम जस्ट इट इज नाउ द क्वेरी सेशन, आई एम सॉल्विंग योर क्वेरीज। व्हेन आई ट्राई टू रन मॉड्यूल, आप कौन से मॉड्यूल को रन कर रहे हैं शिवांश? कैन यू प्लीज इलाबोरेट इट? ऐसे आशीष इज आस्किंग व्हाट विल बी द अटेंडेंस सिस्टम, वी आर डेली काउंटिंग फ्रॉम द वेबिनार, एट द एंड हम वेबिनार से आपके अटेंडेंस चेक करते हैं और आप जो चीजें जो आप अपने प्रोफाइल के नीचे डे टू डे एक्टिविटी लिखते हैं वहां से। शिवांश आप अपने कोड को एक बार गूगल कोलैब्स पे रन करना या फिर आप एक नया जुपिटर नोटबुक ओपन करके उसमें रन करना, हो सकता है आपके कोई एग्जीक्यूशन में प्रॉब्लम हो। यस मनीष आई विल चेक योर क्वेश्चन। ओके वी विल डिस्कस टुमारो द असाइनमेंट ऑफ लूप एंड कंडीशंस। ओके ओके थैंक यू सो मच।